दोस्तों, अगर आप भी हैं सर्दी खांसी से परेशान तो ये रेसिपी बिल्कुल आपके लिए ही बनाना बहुत ही ईजी है। घर के ही इंग्रेडिएंट्स से बन के रेडी हो जाता है। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 6 आंवला और साथ ही लिया है अदरक। दोस्तों, आंवले को अच्छी तरीके से धुल लिया है, साफ़ कर लिया है। अदरक को भी अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। अदरक के बीच जॉइंट्स के बीच बीच में भी डस्ट होता है, तो इसको एकदम अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे। इनफैक्ट इसको हल्के से गुनगुने पानी में इसको डाल के थोड़ी देर छोड़ दें और उसके बाद ये अच्छी तरीके से इसका डस्ट निकल जाएगा। एकदम साफ़ अदरक आपको मिलेगा। उससे अच्छी तरीके से छील लिया है और छील के हमें अदरक को ग्रेट करना है। दोस्तों, अदरक को ग्रेट जो हमें करना है वो बिल्कुल फाइन वाले ग्रेटर से ग्रेट करना है। जो महीन वाला ग्रेटर होता है बस उसी से हमें इसे ग्रेट करना है। साथ ही हम ग्रेट करेंगे आंवले को। आंवले को जो हमें ग्रेट करना है वो थोड़ा मोटा वाला जो ग्रेटर होता है उससे भी ग्रेट करने पे हो जाता है, क्योंकि अदरक जो है वो दांत के नीचे आएगा तो आपको कड़वा लगेगा। बट आंवले के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। आंवला थोड़ा मोटा रहता है तो अच्छा लगता है इस रेसिपी में। तो इस तरीके से मैंने आंवले को और अदरक को दोनों को ग्रेट कर लिया है। उसके बाद हमें लेनी है एक कढ़ाई। दोस्तों, प्रेफर करें कि कढ़ाई जो हो वो लोहे की कढ़ाई हो और उसमें हम डालेंगे 1 चम्मच मस्टर्ड ऑयल। साथ ही इसमें यूज़ करेंगे 1 चम्मच देसी घी। मस्टर्ड ऑयल और देसी घी का जो कॉम्बिनेशन होता है ये हमारे सर्दी ज़ुकाम को बचाने में बहुत ही हेल्पफुल रहता है। तो दोस्तों, यहाँ पे 2 चम्मच देसी घी मैंने डाला और 1 चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाला। जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो गया हम उसमें डाल देंगे अदरक, जो कि हम लोगों ने ग्रेट करके रखा था। दोस्तों, फ्लेम को हमें रखना है इस वक्त मीडियम पे और 2 मिनट को मैंने अदरक को पकाया। अदरक का हल्का सा कच्चापन चला गया है। उसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें ग्रेटेड आंवले को और इन दोनों चीज़ों को हम चलाते हुए पकाएंगे। फ्लेम को हमें रखना है मीडियम पे। तो दोस्तों, इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे जब हम इसे पकाएंगे तो अदरक का भी कच्चापन कम होगा, साथ ही आंवले का भी कच्चापन हट जाएगा। 2 से 3 मिनट के लिए मैंने इसको पकाया है और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है 1 चम्मच हल्दी पाउडर। दोस्तों, इस रेसिपी में हम सारे वही इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे जो हमें सर्दी खांसी ज़ुकाम से बचाता है। तो यहाँ पे इसे चलाते हुए मैंने 5 मिनट के लिए इसको पका लिया है। दोस्तों, उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है 1 कटोरी गुड़ के फ्लेक्स, या फिर आप जागरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें गुड़ का ही प्रयोग करें, इसमें चीनी का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इसमें गुड़ जो है वो हमारे बॉडी को एक वार्मनेस देता है। तो हमारी सर्दी खांसी ज़ुकाम में बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। ये आपकी हेल्थ को एकदम परफेक्ट रखेगा इस बढ़ती हुई सर्दी में। तो इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, साथ ही एकदम मेडिसिनल रेसिपी है। यहाँ पे मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे अप्रॉक्सीमेटली 8 से 10 मिनट के लिए पका लिया है और एकदम परफेक्टली ये पक गया है। खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है 1 छोटा चम्मच तुलसी का पाउडर, साथ ही 1 छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इन सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए अच्छे से चला लेंगे। 3 से 4 मिनट के लिए मैंने इसे पकाया और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है
3 से 4 लौंग, और लौंग को अच्छी तरीके से क्रश कर लिया है। उसके पाउडर को इसमें डाल दिया। ये सारी चीज़ें आपको आपकी बॉडी को वार्म रखेंगी, और साथ ही ना अगर सर्दी खांसी हुई है तो उसको ठीक कर देंगी, और अगर आप ऑलरेडी फिट हैं तो आपको फिट रखें। मात्र 15 मिनट में ये रेसिपी बनके तैयार है। सुबह शाम इसे 1-1 चम्मच लेते रहें और स्वस्थ रहें।